यही होती है ना आपकी पेंटिंग की हालत टेप निकालते टाइम, और ऐसी कलर्स की। लेकिन बस 4 सिंपल ट्रिक से आप इससे बच सकते हो। नंबर 1, पेपर की कुर्बानी देने से बचने के लिए टेप की कुर्बानी देनी पड़ेगी। टेप को यूज करने से पहले उसका स्टिकीनेस कम करो, टेबल पे 1-2 बार चिपका के, और फिर यूज करो पेपर पे। नंबर 2, टेप को हमेशा बाहर की तरफ पील करना, ना कि अंदर की तरफ। नंबर 3, कलर्स को ब्लीड करने से बचाने के लिए सबसे पहले तो थिक पेंट यूज करो, पिचकारी वाला पेंट नहीं। एंड लास्ट वन, अगर थिक पेंट से भी बात ना बने तो टेप को भी बेस कलर से पेंट कर दो, और फिर नॉर्मल तरीके से दूसरे कलर्स यूज करो।